नमस्कार। हर प्रकार की खांसी के लिए एक सफल प्रयोग धन्वंतरी सफल सिद्ध प्रयोगांक में दिया गया है। तुलसी की पत्ती 3 तोला मतलब 33 ग्राम आपको तुलसी की पत्ती लेनी है। हरिद्रा हरड़ आपको 2 ग्राम लेना है। काली मिर्च 6 ग्राम आपको ले लेनी है। अजवाइन 2 ग्राम लेनी है। लौंग 6 मासा मतलब 6 ग्राम आपको लौंग लेनी है। जावित्री 2 मासा 2 ग्राम आप जावित्री लें। केसर 2 मासा 2 ग्राम केसर लेने। नागवल्ली 10 अदद 10 आपको खड़े पान के पत्ते लेने हैं। छोटी इलायची के 40 दाने, अंदर के जो दाने हैं 40 दाने आपको लेने हैं। मुलेठी 1 तोला मतलब आपको 11 ग्राम मुलेठी ले लेने हैं। सबको खरल में डालकर चूर्ण कर लें। सबको पीस कर आप चूर्ण बना लें और बासा सरस की 7 भाप बना दें। 7 बार आपको, जब तक आप मिश्रण एक बार डालेंगे मिश्रण में बासा रस, फिर घोंटेंगे, जब फिर सूख जाए फिर आप बासा रस डालेंगे। ऐसा आपको 7 बार बासा रस डालना है। इस प्रकार भावनाएं देते हैं। छाया में फिर आपको उसको सुखा लेना है। जो आपका मिश्रण है उड़द समान आपको गोलियां बनाकर प्रयोग करना है। 2 से 3 गोली दिन में 3 बार लेनी है। गुण है हर प्रकार की खांसी में यह लाभ पहुंचाता है। हर प्रकार की खांसी आपकी इस प्रयोग को करने से ठीक होगी।